अजीब सी दिखने वाली चीज आखिर है क्या? इसके अंदर से पट्टा कमानी सस्पेंशन आखिर कहाँ गए? आखिर ये ट्रक है कौन सा? ये है अशोक लीलैंड की अवतार सीरीज के पूरे नए 3 ट्रक। और अब पट्टा कमानी कहाँ गए? पट्टा कमानी को रिप्लेस करके इन एयर सस्पेंशन को लाया गया है। इससे फायदा क्या होने वाला है कि ड्राइवर को कंफर्ट ज्यादा मिलेगा, आप पेलोड इसके ऊपर ज्यादा कैरी कर सकते हैं। इसके अलावा मेंटेनेंस उतनी ही रहेगी, वियर एंड टियर टायर्स का कम हो जाएगा, मतलब ओवरऑल आपका इसमें मुनाफा ही मुनाफा होने वाला है। और इन सीरीज की प्राइस के बारे में बात करें तो 36 लाख रुपए से लेकर 47 लाख रुपए तक इस सीरीज का प्राइस आपको एक्स शोरूम मिल जाने वाला है। तो क्या आप इन ट्रक्स को प्रेफरेंस देंगे या नहीं, हमें कमेंट्स में जरूर बताएं। थैंक्स फॉर वॉचिंग ट्रक्स इंडिया।